Hello guys, welcome to Mahapara GR YouTube channel, and right now I am here in my anatomy lecture hall. You can see it. This vlog, that is my second vlog, is really gonna be really very interesting, and you will see. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. First of all, thank you very much, second year class, for arranging this sort of forum to welcome the first year students. Now, beta, all of you are now part of this extended family, that is Faisalabad Medical University. Previously, aap log sab online hamare saath jude hue the, but alhamdulillah, these are all the blessings of Almighty God that finally you are here, you are coming to the campus, or yahan pe aake aap class attend karenge. So over here, you are not coming just to learn the academics only, but you are going to learn the mannerism, the decorum of your profession, how to like move on professionally, grooming of your personality, and each and everything. And always believe in yourself. You are the most special person yourself. Don't ask moon for light, and try to create light by your own spark. This is my message for all of you. What are your views about the societies of FMU? Honestly, I think that societies are the best part about FMU. Like, aap kisi bhi cheez mein interested ho, we have art club, singing club, and if you are a philanthropist, we have NGOs like SYNC. And agar aap IFMS se, if you want international exposure, or usme clinical rotations aapko offer hoti hain. So, or iske ilawa ye ki it is a great way to interact not only with your own class but also with the seniors, juniors, and you get involved with everything in a fun way. Thank you very much, Hamna. Distinction ke baare mein aapka kya khayal hai ki agar distinction nahi aati to kya zindagi maut ka mamla ho jata hai, kya zindagi khatam ho jati hai? Kyunki jo hum first year mein aate hain na, to hamare mind mein yahi hota hai ki humne distinction leni hai, humne 85% marks lene hain, aur agar hum ek do numbers se reh jaye तो वो हमें रिग्रेट इतना रहता है कि हमारी सारी लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है, हम डिप्रेशन में चले जाते हैं. तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है कि डिस्टिंक्शंस को किस हद तक अपने ऊपर सवार करना चाहिए? देखिए, मैं डिस्टिंक्शन के बारे में यही कहूँगी कि जब हम FSC से यहाँ आते हैं मेडिकल कॉलेज में, तो हमारी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस होते हैं कि हम 90% या 95% लेके आते हैं, तो हमें डिस्टिंक्शन भी लेनी चाहिए क्योंकि हमने ऑलरेडी अपना एक स्टैंडर्ड सेट किया होता है. तो जब हम यहाँ पर आते हैं, यहाँ पास होते हैं, 60 लेते हैं या 70% लेते हैं, तो हम बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाते हैं क्योंकि हम अपना कॉम्पिटिशन दूसरों से करते हैं, बजाय ये कि हम अपना कॉम्पिटिशन अपने आप से करें. क्योंकि हमने यहाँ आके देखना कि हम कैसे डॉक्टर बनते हैं, कितने अच्छे डॉक्टर बनते हैं. आपने यहाँ से एक अच्छा डॉक्टर बन के जाना है, जो कि आपके पूरे 5 साल में मेन एम होना चाहिए. डिस्टिंक्शन लेना या पास होना, ये तो अल्लाह की मर्ज़ी होती है, और इस चीज़ को हमें अपने सर पे सवार भी नहीं करना चाहिए. क्योंकि बाद में जब आप यहाँ से निकलोगे, आपको पता चलेगा कि जो यहाँ पे डिस्टिंक्शन लेके आ रहे हैं बार बार, वो बाद में अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में कितने कामयाब होते हैं और आप कितने कामयाब होते हो. आप अपने अल्लाह से दुआ करें, उनसे मदद मांगें, उनसे कहें कि या अल्लाह मुझे ऐसे डॉक्टर बनाए जिसके हाथ में शिफा हो और ऐसी कामयाबी हो जो बरकत वाली हो. मैं बस आपके लिए यही कहूँगी. FMU में को करिकुलर एक्टिविटीज़ किस हद तक एक्टिव हैं? जी फिज़ा. अस्सलाम वालेकुम. फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, तो हम लोग सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, और हम लोग 4 मंथ आए हैं यहाँ पे, लेकिन उसके बाद कोरोना की वजह से काफ़ी हमें छुट्टियाँ भी रही हैं. लेकिन हमारा 4 मंथ में काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है. बहुत सारी को करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्ट लेने का मौका मिलता है, और आपको स्पोर्ट्स डे होता है, वेलकम होता है, बैच पार्टीज़ होती हैं, इसके अलावा एलुमनाई वगैरह होते हैं. तो आपको एक बहुत अच्छा माहौल मिलता है यहाँ पे को करिकुलर एक्टिविटीज़ के हवाले से, और आप बहुत होप से इंजॉय करेंगे. यूनिवर्सिटी का इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा है, सारा कुछ माहौल भी अच्छा है, सिक्योरिटीज़ हमारी बहुत अच्छी हैं, उनका मतलब पेरेंट्स की तरह हमारा ख्याल रखा जाता है यहाँ पे, स्पेशली सीनियर्स हमारे. रैकिंग का ये सीन होता है कि यहाँ पे यूनिवर्सिटी में तो बहुत कमी होती है, ना होने की बराबरी होती है. मैक्सिमम क्या कहते हैं कि चलो हल्के फुल्के से काम करवा लेते हैं, किसी को वैसे तंग कर लिया. तो मेजर रैकिंग का मसला होता है वो तो हॉस्टल में होता है. तो हॉस्टल वालों का, यानी कि जिन्होंने हॉस्टल में आना, उनको ये ज़रूर कहूँगा कि थोड़ा बहुत तैयार हो गए हैं. यहाँ पे होगी ऑफकोर्स होती है, हर हॉस्टल में होती है, लेकिन यहाँ पे ज़रा कम लिथल होती है. और ये कि अगर आपका यहाँ पे कोई सीनियर वाकफ वाला यानी जानने वाला हो, तो फिर काफ़ी बचत हो जाती है. लेकिन वैसे रैगिंग थोड़ी बहुत तो ज़रूर होनी चाहिए, बच्चे का ज़रा थोड़ा कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है रैगिंग की वजह से. और ऑफकोर्स अगले साल उन्होंने भी करनी होती है, तो इसकी वजह से अगर ख़ुद एक्सपीरियंस हो तो अच्छी कर सकते हैं.
तो रैगिंग का यही सीन है, हॉस्टल में ज़्यादा होती है, यूनिवर्सिटी में तो बस नॉर्मल वगैरह होती है, यहाँ पे टीचर्स भी होते हैं काफ़ी ज़्यादा, तो इस सिलसिले में बचत हो जाती है। ज़्यादातर मसला हॉस्टल का ही होता है, लेकिन बड़ा चिल सीन होता है। सीनियर जो होते हैं जो रैगिंग करते हैं बड़ी अच्छी अच्छी ट्रीट्स देते हैं बाद में जूनियर्स को, और बड़ा अच्छा गाइड करते हैं। जो रैगिंग वगैरह हल्की फुल्की से करवा लेते हैं वो सारी ज़िंदगी बाद में यहाँ पर सुकून से रहते हैं। और ये कि यहाँ पर जो सीनियर्स होते हैं वो जूनियर्स को ऑलमोस्ट हर जगह पर गाइड करते हैं, उनकी गाइडलाइंस के लिए अगर आपने उनसे गाइड लेना है या आपको थोड़ा बहुत इंट्रैक्शन करवाना पड़ेगा, तो वो इंट्रैक्शन ही होता है ऑलमोस्ट, कोई ज़्यादा इधर लगनी नहीं होती, जस्ट नाम वगैरह पूछना है या बस थोड़ी बहुत मस्ती वगैरह होती है। तो ये इखलाकी तरबियत असल वाली नहीं होती, बस वैसे थोड़ी बहुत होती है लैगिंग, वैसे चिल सीन है। तो हर बंदा ऐसे ही है कि कोई अपने एरिए का टॉपर है, कोई स्कूल का टॉपर है, किसी कहीं पर जाने किसी कहीं है, लेकिन जब वो मेडिकल कॉलेज में आते हैं तो वो कुछ लोग ये समझते हैं कि हम आज़ाद हो गए हैं, ठीक है, जो हमने पढ़ना था वो हमने पढ़ लिया होगा, आगे हमने कुछ भी नहीं करना, लेकिन ये चीज़ ठीक नहीं है। सब बच्चों में नहीं होती, लेकिन थोड़ा बच्चों में होती है। और ये चीज़ डिवेलप कैसे होती है, एक तो घर वालों का प्रेशर ख़त्म हो जाता है, घर वाले भी समझते हैं कि बच्चे ने एफएससी कर ली है तो उसके ऊपर प्रेशर नहीं डालेंगे, बड़ा हो गया खुद पढ़ लेगा, लेकिन बच्चा तो बड़ा होता है। दूसरी चीज, कई सीनियर भी ऐसे होते हैं जो गलत गाइड कर देते हैं, लेकिन आप लोगों को मेरी एडवाइस है कि आप लोगों ने खुद हर सीनियर से इंटरेक्ट जब करना है, उनके साथ आपने जब सलाम दुआ लेनी है, ठीक है, जब वो आपके साथ मिलेगा तो आप जज कर लेना है कि ये सीनियर मेरे लिए ठीक है कि नहीं है। अगर आपने ज़्यादा अच्छी तरह पढ़ाई करनी है, ठीक है, अगर आपका मोटिव है कि आप यहाँ से अच्छी पोजीशन निकालें, अच्छा पढ़ें, ठीक है, तो फिर आप एक अच्छा सीनियर उसकी गाइड लेना शुरू कर दें, ठीक है, और वो जो कहता है वैसे पढ़ें। इधर बहुत सारी सोसाइटीज़ हैं, उनके इवेंट्स होते हैं, उधर लोग हिस्सा लेते हैं, और मेरे हिसाब से इसमें टाइम ज़ाया होता है। हाँ, कॉन्फिडेंस आता है बंदे के अंदर, लेकिन आई थिंक इतना कॉन्फिडेंस बंदे के अंदर होता है कि वो खुदा किसी जगह पर खड़ा हो कुछ भी बोल सके, ठीक है। मैं उनके लिए कह रहा हूँ कि जो पढ़ना चाहते हैं, अगर वो कॉन्फिडेंस गेन करना चाहते हैं तो आप किसी को पढ़ाना शुरू कर दें, तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाए। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? होपफुली सब खैरियत से होंगे। अच्छा यार, सिनेरियो असल में इस तरह से होता है कि जब हम लोग आते हैं ना, तो मोस्ट ऑफ द अस, ज़्यादातर लोगों का यही गोल होता है कि भाई हमने हमारा एडमिशन हो जाए MBBS में, हम बस किसी तरह चले जाएं, ठीक है, बस ये आपको गोल होता है। तो क्या होता है कि इंक्लूडिंग मी, मैं अपना एक्सपीरियंस से बात कर रही हूँ कि हम लोग जब आते हैं तो यही गोल होता है, और जब वो अचीव हो जाता है ना तो हम लोग बहुत ठंडे हो जाते हैं, हम लोग बहुत ढीले हो जाते हैं कि यार बस ये मिल गया, अब बाकी खैर बाकी हो जाएगा। क्योंकि अक्सर हम लोगों ने इधर उधर से सुना होता है कि भाई आपने बस एडमिशन लेना है, बाकी डॉक्टर बंदा बन के निकलता है 5 साल के बाद, ये अक्सर हम लोग जुमला सुनते हैं, ठीक है। तो मैं आपको ये कहूँगी कि जब हम लोग आते हैं ना, हम लोग को लगता है हमारा गोल अचीव हो गया, ठीक है, तो हम लोग बहुत रिलैक्स हो जाते हैं, लाइक पढ़ लेंगे यार कुछ नहीं होता, और टेस्ट भी हो जाएगा, खैर है, फेल भी हो गया तो खैर है, या ये सारा सीन जो है ना, तो खैर टेंशन होती है लेकिन हम लोग बहुत रिलैक्स हो जाते हैं। और मैंने देखा अपने क्लास फेलोज को बहुत ज़्यादा केयर फ्री, मैं खुद भी हो गई थी थोड़ी बहुत, क्लासेज बाकी जो क्लास फेलोज वो भी हो गए थे। तो मैं आप लोगों को ये एडवाइस दूंगी कि जब आप लोग आएंगे ना, बेशक आपको बाद में रियलाइज़ हो, लेकिन ये पहले सोच के आएँ कि MBBS shouldn't be your goal, ठीक है, इसको थोड़ा सा एक स्टेप आगे बढ़ाएंगे, ठीक है, ताकि आप MBBS में अपने उसी पेस से चल सकें जिसमें आपने FSC से चला है, ठीक है, बिल्कुल केयर फ्री और वो रिलैक्स वाला सीन ना करें, क्योंकि डिग्री तो आपको मिल जानी है, लेकिन आपने डिग्री किस तरह ली है, पढ़ाई करके अच्छे से ली है, वो मैटर करता है, क्योंकि बाद में जाके हमारा नॉलेज, हमारी यही चीज़ आगे मैटर करनी है। जब आपने जाना है वहाँ पे, तो ये सीन, ये सिनेरियो नहीं देखा कि यार मैंने वो जो है आधा चैप्टर पढ़ा था, आधा चैप्टर का मैंने टेस्ट दे दिया, बाकी मुझे आता नहीं था, बाकी में इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो वो मरीज़ में वो चीज़ नज़र आ गई है, तो मैं मुझे पता ही नहीं है मैं कैसे करूँ। मतलब हमारा प्रोफेशन इस तरह से है कि वी आर सेविंग लाइव्स, ठीक है, लाइफ, लोगों की ज़िंदगियाँ हमारे नॉलेज पे, इस पर डिपेंड कर रही हैं, ठीक है। जब हम बहुत केयर फ्री हो जाते हैं ना, तो वो अपनी तो साथ ही अपनी आखिरत भी ख़राब करें, दुनिया भी ख़राब करें, उनकी भी ज़िंदगियाँ ख़राब करें, ठीक है। तो आपने ये चीज़, जैसे कि कुछ लोगों का गोल होता है CSS करने का, या आपने आर्मी में जाना है, या मेरा स्पेशली आर्मी का है, तो इस तरह से अपना कोई ना कोई गोल आप सेट रखें, लाइक अच्छे डॉक्टर बनने का, ये भी एक बहुत अच्छा गोल है, ठीक है। सिर्फ ये गोल नहीं रखना कि बस मैंने MBBS में चले जाना है, बाकी अलग अलग के सपोर्ट अपने भी कुछ सपोर्ट करें, कुछ अच्छे से मेहनत करें, ताकि लोगों को नज़र आए कि भाई अच्छा डॉक्टर है बता। जी, थैंक यू सो मच डॉक्टर उसा फॉर योर प्रीशियस टाइम। FMU में यहाँ पर मुझे लगता है कि यहाँ की सोसाइटीज़ बहुत अच्छी हैं,
क्योंकि यहाँ पे हर तरह की सोसाइटीज़ है, वैरायटी बहुत ज़्यादा है। अगर आप आर्ट को देखें तो FMU आर्ट क्लब है, इसके अलावा नेटिजन्स भी है। अगर आपने अपने कॉन्फिडेंस बूस्ट करना है तो यहाँ पे डिबेटिंग सोसाइटी है, और इसके अलावा सोशल वेलफेयर के लिए सिंक सोसाइटी भी है, इसके अलावा इस्लामिक भी है। तो आप हर तरह से किसी भी सोसाइटी को ज्वाइन कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो आपको अपनी पढ़ाई के साथ साथ कोई ना कोई सोसाइटी ज्वाइन करना चाहिए, ना सिर्फ अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए, अपने सीनियर से कोई ना कोई इंटरेक्शन भी होना चाहिए। और दूसरी बात ये कि जब हम पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए जाते हैं, हम किसी भी तरह का टेस्ट देते, जैसे प्लैब है, USMLE है, तो वहाँ पे भी आपके सर्टिफिकेट आपके काम आएगा। इसलिए आपको चाहिए कि आप ना सिर्फ पढ़ाई करें बल्कि अपनी यूनिवर्सिटी में सोसाइटीज़ को ज्वाइन करें, अपने सीनियर के साथ एक अच्छा इंटरेक्शन करें। जी सलवा, थैंक यू सो मच। व्हाट इज़ द पर्पज़ ऑफ रैगिंग? देखें, रैगिंग को हम लोग अपनी ज़बान में कहते हैं अखलाकी तबीयत, ठीक है, हमारे सीनियर्स यही कहते हैं। और रैगिंग जो है ये एक बहुत अच्छा मौका है जूनियर्स के बाद अपने सीनियर्स के साथ इंटरेक्शन करने का, और सीनियर्स के पास भी एक अच्छा मौका है कि वो जूनियर्स के साथ अपनी बना के रखें। और उनके साथ मतलब आपने 4-5 साल एक ही यूनिवर्सिटी में साथ रहना है, और आपको अगर आप आपस में एक दूसरे के साथ रिलैक्स फील करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। बहुत सारे फंक्शंस में आप मिलके पार्ट ले सकते हैं। और रैगिंग में यह है कि आप जूनियर्स को बिल्कुल भी घबराना नहीं चाहिए। सीनियर्स का मकसद ये नहीं है कि आपको परेशान किया जाए, बल्कि उनका मकसद ये है कि आपको रिलैक्स किया जाए और आपको अपने साथ अपनी फैमिली में शामिल किया जाए। जी, थैंक यू वेरी मच। FMU का इन्वायरमेंट कैसा है? ऑनेस्टली FMU हैज़ अ ग्रेट पॉजिटिव इन्वायरमेंट, लाइक एवरीवन सपोर्ट्स ईच अदर, एंड लाइक वी मेक श्योर दैट द अदर पीपल आर नॉट फीलिंग अनकम्फर्टेबल। एंड हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ पे सिर्फ नर्ड्स हैं, लाइक इट्स अ स्टीरियोटाइप के मेडिकल कॉलेजेस में सिर्फ नर्ड्स होते हैं, लेकिन यहाँ पे चिल लोग भी हैं, बल्कि मोस्ट लोग चिल हैं और बहुत ज़्यादा हम इंजॉय करते हैं। जी, थैंक यू वेरी मच। हमना बहुत अच्छे अच्छे इवेंट्स ऑर्गेनाइज होते हैं नॉर्मल सर्कमस्टांसिस के अंदर, ठीक है। हॉस्टल्स के अंदर डिफरेंट काइंड ऑफ गेम्स के लिए, स्पोर्ट्स के लिए हर तरह की फैसिलिटी मौजूद है। पहले नहीं थी, अब तो फिर भी काफ़ी हो गई हैं डेवलप, टेनिस वगैरह की और बैडमिंटन की। जिम भी आई थिंक हो गई है अब हॉस्टल के अंदर एक्टिव, और कैंपस ऑन कैंपस एक्टिविटीज़ तो काम ही है। एक फुटबॉल ग्राउंड है, बाकी सारा कुछ हॉस्टल वाली साइड पर। काफ़ी अच्छी एक्टिविटीज़ हैं, जो आप करना चाहें आप कर सकते हैं, कोई रुकावट नहीं है। जी, थैंक यू सो मच डॉक्टर इब्शाम। रैगिंग होनी चाहिए या नहीं? रैगिंग बिल्कुल होनी चाहिए। पर्सनली मैं बताऊँ तो हमारी बार डे स्कॉलर्स की इतनी रैगिंग नहीं होती, तो मैं पर्सनली चाहती थी कि हमारी रैगिंग हो, तो इसलिए हम भी डे स्कॉलर्स हैं और हम तैयार हैं, हमने डे स्कॉलर्स की रैगिंग करनी है। तो आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना, और आपने रैगिंग में आपको जब आप नए नए कॉलेज में आते हैं आपको कुछ समझ नहीं आ रहा होता, लेकिन जो आपका सीनियर्स के साथ इंट्रेक्शन होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है और आपकी हमेशा के लिए याद होता है। तो रैगिंग को बिल्कुल होना चाहिए, और आपको बिल्कुल भी इसमें टेंशन नहीं लेनी, बल्कि हमारे साथ कोऑपरेट करना है। जी, थैंक यू वेरी मच फिज़ा। जूनियर्स के लिए यही एडवाइस है कि घबराना नहीं है आप लोगों ने, ठीक है, और कोई मसला नहीं होता। MBBS की लाइफ है, वो आप लोग आगे जब स्टार्ट करेंगे, आप लोगों ने नहीं लाइफ को लेकर चलना, लाइफ ने आप लोगों को लेकर चलना है। आहिस्ता आहिस्ता सारा कुछ मैनेज हो जाता है, घबराना नहीं है। स्पेशली हॉस्टल आइट्स हैं, हॉस्टल के बहुत ज़्यादा मसले होते हैं, ठीक है, उनके लिए उनसे भी नहीं बिल्कुल घबराना। स्टडी के ऊपर फोकस करना है, सारी चीज़ें साइड पे हैं, स्टडी के ऊपर फोकस करें, अपना अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं ना लाइफ की, उन्हें अपनी स्टडी को ना इफेक्ट करने दें। जी, थैंक यू सो मच। फर्स्ट ईयर का चूँकि सिलेबस बहुत ज़्यादा नहीं होता, लेकिन मसला ये होता है कि बच्चों को पता नहीं होता कि कैसे करना है, क्या क्या कवर करना है। तो इसका सबसे बेहतरीन हल तो ये है कि पहले कोई अच्छा सा बंदा सीनियर आके पकड़ ले, जो बच्चे को हर यानी कि हर तरह से गाइड कर दे। कोर्स थोड़ा सा स्कैटर होता है, इसलिए बच्चों को पता नहीं होता, ख़ास तौर पर बायोकेम का। तो कोई एक सीनियर बंदा पकड़ ले जिस जो अच्छे से बंदे को गाइड कर दे, और एक मरतबा जब बंदे को पता लग जाता है कि मैंने क्या क्या करना है, तो फिर बंदा वो इजीली कर लेता है। लेकिन मसला ये होता है जो बच्चे यहाँ पे हॉस्टल आइट्स वगैरह होते हैं, वो ज़रा स्टिल सीन ज़्यादा ले लेते समझ लेते हैं, तो उनका मसला ज़्यादा होता है कि वो पढ़ते नहीं हैं, और फाइनली एंड पे आगे फिर ज़्यादा टेंशन होती है, डिप्रेशन होता है। तो मैं यही कहूँगा कि साथ साथ करें, चाहे थोड़ा थोड़ा करें, ऐसे आपके ऊपर बर्डन भी कम होगा, आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा। जब बच्चे को पता होता है कि मैंने काफ़ी सारा कोर्स कर लिया, कवर कर लिया, तो फिर अंदर से कॉन्फिडेंस भी बच्चे में डिवेलप हो जाता है। तो यही मैं कहूँगा कि साथ साथ बने, इंशाल्लाह कोई मसला नहीं होगा। हाँ, बायोकैम में यहाँ पे है, बायोकैम का तो साथ साथ ज़रूर करना पड़ेगा, बायोकैम की इंटरनल बहुत ज़्यादा मैटर कर दी है। बाकी ये जरिए बस ऐवें हैं, बाकी मतलब पास है, ठीक है, नहीं है फिर भी कोई मसला नहीं है। लेकिन ये कि साथ साथ ज़रूर चलाएं, थोड़ा बहुत बंदा लाजमी करता रहे, एक सब्जेक्ट को बहुत अच्छा लेके चल जाए अगर डिस्टिंक्शन वगैरह लेनी है। तो बाकी ये कि बाकी भी आप हल्का फुल्का साथ चलाएं, लेकिन इंशाल्लाह कवर हो जाता है। मसला सिर्फ ये होता है कि पता नहीं होता कैसे कवर करना है, क्या क्या कवर करना है, तो उसके लिए गाइडलाइंस ज़रूर चाहिए होती है, तो वो किसी ना किसी सीनियर से मिलेगी। तो बाकी यही कहूँगा कि
कंटिन्यू करें, आप अपना पढ़ाई का जो माइंड सेट लेके आते हैं एफएससी के बाद वो यहाँ पे आके कंटिन्यू ज़रूर करें। समटाइम यहाँ पे आके ज़्यादा फ्री हो जाते हैं, कहते हैं चलो चिल कर दें, लेकिन ये के बाद में फिर भुगतना पड़ता है, डिप्रेशन होता है और बहुत सारी बीमारियाँ होती हैं फिर बच्चों को, स्पेशली जो स्टडी छोड़ देते हैं और दोबारा फिर उनको रिकंटिन्यू करना पड़ता है तो उसमें प्रॉब्लम होती है। इसलिए थोड़ा बहुत लाजमी करें ताकि आपका माइंड सेट जो है वो बना रहे, तो इंशाल्लाह ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड स्टे ब्लेस्ड एंड ऑलवेज give good respect to your elders, your seniors, and take maximum benefit out of them. Thank you very much.